नमस्कार, देसी किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं हॉट गार्लिक सूप। ये इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और इसके बहुत से फ़ायदे हैं जो कि हम बनाते बनाते बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लहसुन ले लेंगे 7-8 कलियाँ और 1 इंची अदरक ले लेंगे। लहसुन को हम छील के इस तरीके से महीन काट लेंगे, थोड़ा लंबे लंबे में, बारीक पतला पतला इस तरीके से काट लेंगे। आप जैसा भी काट लीजिए, पतला भी काट सकते हैं लंबे में, या तो महीन एकदम छोटे छोटे कर लीजिए पीस, क्योंकि इसे सूप में ही डालना है। लहसुन काटने के बाद अदरक को भी हम इसी तरीके से काट लेंगे महीन छोटे छोटे। 1 कटोरी लेंगे जिसमें कि 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे और इसको पानी मिला के एकदम पतला घोल बनाएंगे ताकि लम्स ना बने इसमें। मिलाते समय हमें 1 ही कटोरी पानी लेना है। अब गैस पे एक पैन रखेंगे हम, जिसमें कि 1 चम्मच तेल डालेंगे। इसमें ज़्यादा तेल नहीं डालना है, बस 1 ही चम्मच में ही बनाना है, क्योंकि ये मोटापा भी कम करता है, फैट घटाता है, इसलिए इसको कम तेल में ही बनाना है। तेल गरम हो गया था इसलिए हमने इसमें लहसुन डाला है। अब इसको ज़्यादा भूनेंगे नहीं, हमें लहसुन को इतना ही भूनना है जिससे कि इसका क्रंचीनेस ना जाए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें कुकिंग से रिलेटेड न्यू वीडियो देखने के लिए। थोड़ा सा लहसुन भुनने के बाद फिर इसमें अदरक डाल देंगे, उसको भी थोड़े से सौटे कर लेंगे। लहसुन अदरक दोनों ही गुणकारी हैं। इस सूप का प्रयोग आप बुखार है, गले में खराश है और जुकाम है, इस सब में आप ये सूप कोलेस्ट्रॉल भी कम करता है। थकावट अगर आपको लग रही है तो आप इससे पी सकते हैं। वज़न कम करने में भी ये लाभदायक है। अब लहसुन अदरक भून चुका है, अब हम इसमें जो कटोरी में घोल बना के रखे थे अब इसमें डाल देंगे और इसको चलाएंगे। हम इसमें 1 गिलास पानी डालेंगे और इसको बराबर चलाते रहेंगे ताकि लम्स ना पड़े, इसीलिए लगातार चलाते रहेंगे। दो 3 मिनट हो चुका है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। हमने यहाँ सेंधा नमक डाला है, आप कोई भी नमक डाल सकते हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे और मिलाएंगे, फिर इसको चला लेंगे अच्छी तरह से। अब हम इसको इसे 2-3 मिनट खूब अच्छी तरह से पका लेंगे। अब सूप तैयार हो चुका है। अब इसको एक बाउल में निकाल लेंगे।
इसको गार्निश कर देंगे ऊपर से धनिया से। और आप पीजिए, टेस्ट लीजिए और स्वस्थ रहिए। सूप बनके तैयार हो गया है। अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे। बाय।